मेरे घर में एक प्यारा सा तोता रहता है। उसका नाम है मिट्ठू। वो हरे रंग का है और बहुत ही शरारती है। स्माइल। सुबह होते ही मिट्ठू गाना गाता, राम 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 राम। म्यूजिकल नोट्स। उसकी मीठी आवाज सुनकर सब खुश हो जाते हैं। मिट्ठू को हरी मिर्च बहुत पसंद है, हॉट पेपर। वो चोंच से मिर्च खाता और आंख मिचकाता, जैसे कह रहा हो, वाह कितनी मजेदार। जब मैं कमरे में नहीं होता, मिट्ठू सीटी मार मार कर मुझे बुलाता। फ्यू फ्यू म्यूजिकल नोट। मैं हंसते हुए दौड़कर आ जाता। मिट्ठू मेरी बात भी समझता है। वो प्यार से मेरे कंधे पर बैठ जाता पैरट और चोंच से हल्की सी चुम्बन देता, ग्रीन हार्ट।